16 मार्च पिछले 24 घंटा में कोरापुट, गंजाम, कंधमाल, बालासोर, खुर्दा डिस्ट्रिक्ट में एक दो जगह करके थंडरस्टॉर्म का साथ बारिश हुआ है। कोरापुट में हाईएस्ट बारिश हुआ 4.2 मिलीमीटर। कंधमाल डिस्ट्रिक्ट का के नवागांव में हुआ 4.0 मिलीमीटर। हमारा भुवनेश्वर सिटी में भी 0.1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड किया गया है। अभी मैक्सिमम टेम्परेचर कल हाईएस्ट था झारसुगुड़ा में 37.8 डिग्री सेल्सियस। अभी अगला फोरकास्ट 5 दिन के लिए जो फोरकास्ट हमारा है, नेक्स्ट 24 आवर्स में थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग का साथ बारिश होने का चांसेस है कुछ कुछ स्थानों पर। सुंदरगढ़, केवंझर, मयूरभंज, देवगढ़, झारसुगुड़ा, सम्बलपुर, बरागढ़, ओंगोल, धेनकानाल, कटक, सोनपुर, मालकानगिरी, कोरापुट, रायगढ़, गजपति, नवरंगपुर, ये सब डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। और बाकी डिस्ट्रिक्ट में भी एक दो जगह करके थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग का साथ बारिश का पॉसिबिलिटी है। थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग, गास्टी सरफेस विंड का तेज हवा का भी हो सकता है कुछ कुछ डिस्ट्रिक्ट में, जैसा मालकानगिरी, कोरापुट, रायगढ़, सुंदरगढ़, देवगढ़, केवंझर, मयूरभंज, झारसुगुड़ा, बरागढ़। फिर कल 17 मार्च में भी थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग का साथ मेनी प्लेसेस में बारिश होने का चांसेस है। मालकानगिरी, कोरापुट, रायगढ़, नवरंगपुर, कंधमाल, गंजाम, गजपति, केवंझर, मयूरभंज, बालासोर डिस्ट्रिक्ट में। बाकी डिस्ट्रिक्ट में भी कुछ कुछ स्थानों पर थंडरस्टॉर्म का लाइटनिंग का साथ बारिश का पॉसिबिलिटी है। और थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग, तेज हवा, गास्टी सरफेस विंड्स 40 to 50 kmph तक जाने का चांसेस है एक दो जगह करके। मालकानगिरी, कोरापुट, रायगढ़, नवरंगपुर, कंधमाल, गजपति, गंजाम, केवंझर, मयूरभंज, बालासोर डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। फिर 18 में रेनफॉल एक्टिविटी थोड़ा ज्यादा एरिया में इंक्रीज करने का चांसेस है। इसमें मेनी प्लेसेस में ही बारिश सभी डिस्ट्रिक्ट में ही होने का चांसेस है हमारा उड़ीसा का। थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग, गास्टी सरफेस विंड रहेगा केवंझर, मयूरभंज, ओंगोल, धेनकानाल, खुर्दा, पुरी, नॉर्थ कोस्टल उड़ीसा का सभी डिस्ट्रिक्ट के अंदर में एक दो जगह करके होने का चांसेस है। नवरंगपुर, कोरापुट, मालकानगिरी में भी चांसेस है। कुआपत्थर व हेलस्टॉर्म भी गिर सकता है एक दो जगह में, केवंझर, जाजपुर, धेनकानाल, कटक, कोरापुट, मालकानगिरी डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। फिर 19 में थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी का साथ बारिश कोस्टल उड़ीसा का डिस्ट्रिक्ट में मेनी प्लेसेस में रहेगा, इंटीरियर में कुछ कुछ स्थानों पर रहेगा। और इसमें इंटेंसिटी थोड़ा कम होने का चांसेस है। थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग कोस्टल उड़ीसा, एडजॉइनिंग इंटीरियर उड़ीसा का डिस्ट्रिक्ट में होने का चांसेस है। फिर 20 में एक्टिविटी कम हो जाएगा, एक दो जगह करके ही थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग के साथ बारिश होने का चांसेस है। भुवनेश्वर सिटी में अभी क्लाउडीनेस रहने का चांसेस है। आज भी हमारा बारिश भुवनेश्वर सिटी का कुछ कुछ एरिया में थंडरस्टॉर्म का साथ होने का चांसेस